तो ये है 3 ऐसी सुपर बाइक जिनकी टॉप स्पीड 300 किलोमीटर पर आवर से भी ज्यादा है। बाप रे! और ये अपना 0 to 100 बस कुछ ही सेकंड में क्रॉस कर लेती है। लेकिन इनमें अगर आपकी फेवरेट बाइक आ जाए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। नंबर 3 पर है अपनी BMW की M1000 RR और इस वाली बाइक की टॉप स्पीड है करीब 320 किलोमीटर पर आवर की और ये अपना 0 to 100 क्रॉस कर लेती है 3 सेकंड में। अभी नंबर 2 पर है Bugatti Panigale V4 और इस वाली बाइक की टॉप स्पीड है करीब 350 किलोमीटर पर आवर की। तो नंबर 1 पर है अपनी Kawasaki Ninja S2R जिसकी टॉप स्पीड है करीब 400 किलोमीटर पर आवर की एंड ये अपना 0 to 100 क्रॉस कर लेती है करीब 2.5 सेकंड में।